الحمد لله الحمد لله الذي كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أولياءه إلا المتقون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المبين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بدائے توحید کے مدوالوں شمع رسالت کے پروانوں آئیے ہم اور آپ مل کر عقیدت و محبت کے ساتھ سب سے پہلے بارگاہ رسالت میں آپ جناب پاک احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں جی لگا کر محبتوں کے ساتھ جھوم جھوم کے درود شریف پڑھ لیں اللہم صل علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله حضرات گرامی وقت کی قلت دامن گیر ہے اور نقیب اعظم اڑیسہ نے پابندی بھی عائد کر دیا جس کے ماتحت ہم سب مجبور و لاچار ہے انہی وقتوں میں اپنی تقریر کو جو ہے آپ کے حوالے کر کے ہمیں رخصت ہونا ہے میں تمام زائرین حضرات کو اس عرص پاک کی بے شمار مبارکبادی پیش کرتا ہوں آج سرکار ملت کئی عظیم عرص پاک جو ہم اور آپ ایک جا اکٹھا ہو کر سرکار ملت کی اس مقدس عرص پاک میں اپنی غلامی کا ثبوت پیش کر رہے ہیں ہونا بھی چاہیے مسلمان ہو اس لیے کہ جس سرکار ملت کے بدولت ذریعے سے رب نے ہمیں کیا نہیں دیا ارے بھدرک کو تو سرکار ملت نے جو حسین ماحول دیا رہتی دنیا تک سانسے چلنے تک بھدرک کے افراد پوری اڑیسہ کے لوگ سرکار ملت کے اس احسان کا بدلہ نہیں دے سکتے سرکار ملت کو اللہ نے یہ انعام کہاں سے دیا ہے آپ کو معلوم ہے مسلمان ہو جس کو جو کچھ ملتا ہے مصطفیٰ عنایت کر دے وہ ذرہ ہو تو آفتاب بن جائے مصطفیٰ کا دربار وہ دربار ہے مصطفیٰ کا آستانہ وہ آستانہ ہے کوئی بھی پہنچا واللہ قسم خدا کی فقیر گیا تو دینوں فقیر گیا تو دینوں دنیا کا تاجدار بن کے چمکا ادنا پہنچا آلہ بن کے چمکا ذرہ گیا آفتاب بن کے چمکا قطرہ گیا دریا بن کے چمکا مصطفیٰ کا دربار وہ دربار ہے جس مصطفیٰ کے عشق کا جام ابو بکر صدیق نے پیجا صداقت کا تاجدار بن گیا فاروق اعظم نے پیجا عدالت کا سردار بن گیا مصطفیٰ کے عشق کا جام عثمان غنی نے پیجا سخاوت کا سردار بن گیا مولا علی نے مصطفیٰ کے عشق کا جام پیجا وہی مولا علی شیر خدا شجاعت کا سردار بن گیا امام اعظم نے مصطفیٰ کے عشق کا جام پیجا پوری امت کا امام بن گیا جہاں جہاں دیکھو پوری صحابہ مصطفیٰ کے عشق کی بدل چمکتے گئے بغداد کا غوث اعظم مصطفیٰ کے عشق کا جام پیجا پوری ولیوں کا شہنشاہ بن گیا اجمیر کے دھرتی کا راجا حضور خواجہ غریب نواز عشق مصطفیٰ کو سینے سے لگا جا پوری ہندوستان کا شہنشاہ پوری ہندوستان کا مہاراجہ بن گیا تھا دھام نگر کا مجاہد ملت حبیب الرحمان تھے مصطفیٰ کے عشق کو سینے سے لگا تھا یہ حبیب الرحمان پوری اڑیسہ کا راجہ بن گیا تھا یہ کی وہ دھرتی تھے بدرک کے شہید شاہ بدرک کے راجہ سید نسیم اختر قادری نے عشق مصطفیٰ کو سینے سے لگا تھا تو بدرک کا بادشاہ بن گیا ارے واہ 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 زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد کیا بات ہے واہ واہ واہ
ये तो आपको मैंने चाशनी दीजा, रंगीनी क्या है तकरीर का, वो मैं आपको झलकियां देता हूँ। आज कुछ लोग कहते हैं अरे इतने दीवाने, अरे नसीम सरकार पर फतवा भी लगा फिर भी दीवानगी नहीं जाती, इन पर पावन मुफ्ती का फतवा फिर भी चाहत नहीं जाती। उनसे कह देना ऐ नादान तेरी मोहब्बत कुछ और होगी, जिस नसीब ने हमें गौस का चाप पिला देगा, अरे पावन मुफ्ती क्या सौ मुफ्ती फतवा लगा देगा। मुस्तफा की आल है कल भी चलते थे सुबह कयामत तक। वाह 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 वाह, नारे तकबीर, इसलिए मुसलमान हो। कुछ लोग कहते हैं अरे शैतान नहीं होता ना, तो यार शराब हम थोड़े पीते, शैतान की वजह से हम शराबी बन रहे हैं, शैतान की वजह से हम बेनमाजी बन रहे हैं, शैतान की वजह से हम जुआरी बन रहे हैं। मैंने उससे कहा अरे मेरे भाई अरे रसूल का गुलाम, अगर शैतान ना होता आतंक को कौन पहचानता, अगर मुशरिक ना होते नू की शख्सियत कौन जानता, अगर फिरौन ना होता मूसा को कौन पहचान था, कारून ना होता मूसा को कौन जानता, अबू जहल ना होता रसूल कायनात को कौन पहचानता, मुनकिर ज़कात ना होता अबू बकर सिद्दीक को कौन जानता, मुनाफिक ना होते फारूक को कौन पहचानता, खारजी ना होते मौला अली को कौन पहचानता। अरे मुजाहिद मिल्लत का दुश्मन, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, हजरत मुफ्ती गुलाम हैदर साहब क़िबला, काजी बालासर, काजी बालासर सदर उबानी तंजीमुल उलमा वल मशाइख, नारे तकबीर, उर्से मुकद्दस, उर्से मुकद्दस, नारे तकबीर। बैठ जाएं हजरात, सारे बैठ जाएं। मुफ्ती ये दौरा मुनाजिर इस्लाम हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती गुलाम हैदर साहब की आमद आमद है। बैठ जाएं, जिनकी बदौलत आज हम सब एक जा इकट्ठा हुए, एहसान है तो मुफ्ती गुलाम हैदर का है। आज नसीमी सीना चौड़ा करके बोलता है ना, आ हिम्मत है तुम मुकाबला करके दिखा। ये हिम्मत किसने दी जा, ये हौसला किसने दी जा, ये ताकत किसने दी, ये कुव्वत किसने दी जा, यही वो साथ है जिसको गुलाम हैदर कहा जाता है। नसीम सरकार की सच्ची करामत का नाम गुलाम हैदर है। आज मैं आपको बताता हूँ, वक्त कम है इसलिए मुसलमान हो, हर एक के वजूद से, हर एक की जो है सिफात से दूसरे के सिफात को समझा जाता है। इसलिए मैंने कहा अबू जहल ना होता मुस्तफा को कौन जानता, अबू लहब ना होता आमना के लाल को कौन पहचानता, उत्पा ना होता मुस्तफा कौन है कौन जानता। इसलिए कहने का मंशा है, कहने की वजह है, अगर वहाँ भी बड़ा काजी ना होता मुजाहिद मिल्लत को कौन पहचान था, वहां भी जो पंथी कादियानी शिया राफजी खारिजी ये ना होते आला हजरत को कौन पहचानता, अगर ये सारे आलू बैगन टमाटर ना होते तो नसीम सरकार को कौन पहचानता। इसलिए मुसलमान हो, वो नसीम सरकार है। अरे जो खाता था या गौस कहता था, पानी पीता था या गौस कहता था, लेटता था या गौस कहता था, सोता था या गौस कहता था, तस्बीह है या गौस की तस्बीह है, दुरूद पढ़ रहा है गौस पर सलाम भेज रहा है, वही नसीम सरकार जब साजिश करने वालों ने साजिश की था कुफर का फतवा लगा दी था, तो नसीम सरकार ने गौसे आजम का नारा लगा दुनिया को बता दीजा साजिश कर करके तुम मरते गए, नसीब सरकार कल भी पढ़ता था आगे पढ़ता गया। आज ये नसीम सरकार ये दीवानगी ये चाहत, आज मैं आपको बताना ये चाहता हूँ, इसलिए सुनो। आज कुछ लोग कहते हैं कि यार
कुफरे का फतवा लगा, 52 मुफ्तियों ने कुफरे का फतवा दिया, दस्तखत मौजूद है, फिर भी ये जो है नसीम सरकार को अपनी जाने निछावर करते हैं। उनसे कह देना कि वही नसीम सरकार, एक बताओ एक बात बताओ, अगर कोई काफिर होता है तो मर जाता है मिट जाता है? काफिर की तकदीर में मरना है मिटना है, बताओ नसीम सरकार मरे कब है, नसीम सरकार मिटे कब है? दीवानों के दिलों को चीर कर देखो, एक तरफ नसीम है तो दूसरे तरफ वसीम है, इनसे पूछो ऐ नादान ऐ बेवकूफ, तू कहता है नसीम सरकार पर कुफरी का फतवा, कि तुम कुन क्यों मानते हो, तो वही नसीम सरकार थे हयात जाहिरी में हमेशा सब्र का मुजाहरा की जाओ, जब दुनिया से कहे तो गद्दारों को दुश्मनों को बता जा, ओ गद्दारों वो दुश्मनों देखो देखो, मैं दुनिया से तो पर्दा करके जा, नसीम सरकार वसीम सरकार कब्र से बाहर निकल आए, कब्र से बाहर निकल आए तो दुश्मनों को बता दा, जो रब का महबूब होता है वो मरता नहीं है, मर कर अमर हो जाता, मर कर बोलिए ना सारा मजमा हाथ उठाकर एक बार कह दे या बाबा जान, और एक बार कह दे या मामा जान। इसलिए याद रखना, आज ये उलमा 4-3 साल पहले इस तरह उलमा आप इकट्ठा एक जा होकर एक जगह में देखा करते थे, नहीं ना? आज देखिए, एक करामत नहीं है तो क्या है? आज कल तक मुफ्ती गुलाम हैदर अकेला शेर बनकर लोमड़ियों को धरता रहा, मगर नसीम सरकार का ये फैजान ये करम हुआ कि वही गुलाम हैदर, अरे जिसने कितनों को शेर बना दिया, अरे कल तक वो कहते थे नसीम सरकार की तारीफ करोगे तो तुम्हें भी चौराहे पे मार दिया जाएगा, लेकिन रब का करम देखो, आज ये कहते गए कि नसीम सरकार की बुराई मत करो, कोई दीवाना आके चीर देगा। इसलिए गुलामों दीवानों यहाँ आए हो, मेरा ईमान कहता है नबी की औलाद कभी मरता नहीं है, अरे दुनिया चाहे कितना मारना चाहे मार दे, लेकिन रब जो चाहता है वही होता है। इसलिए मुसलमान हो, आज बच्चा बच्चा नसीम सरकार को याद कर करके रोता है, भद्रक की सरजमीन नसीम सरकार को याद करके रोती है, बूढ़ा बूढ़ा नसीम सरकार को याद करके रोते है, जवान जवान नसीम सरकार को याद करके रोते है, अरे हजार भद्रक के शहर के लोग हो तो याद करके रो रहे हैं, बालेश्वर के लोग हो याद करके रो रहे हैं, पूरा उड़ीसा पूरा बंगाल नसीम सरकार की याद में उनकी आंखें अश्कीबार है, आंसुओं से चेहरा तरबतर है, तो उनसे मेरे सरकार ने कहा था वो दीपन हो वो गुलाम हो, तुम मेरे जाने के बाद आंसू मत बहाना, मेरे जाने के बाद हम की मत होना, जब मेरी याद आए तो मेरी बारगाह में आ जाना, इसलिए मैं दुनिया से तो जा रहा हूं मगर तुम्हारे दिल से नहीं जा रहा। इसलिए आज ये हुजूम देखते हैं, ये तो कतरा है, ये तो कतरा है, अगर हुजूम देखना हो, है ना? मेरे आका ने हदीस पाक में इरशाद फरमाया, कोई कहता है कि नसीम सरकार को वली क्यों मानते हो, उनके लिए बस एक दलील, दलाइल तो बहुत है, दलाइल लेना हो आज कुछ मौलवी, अरे मैं उसको मौलवी भी नहीं कहता,
जो नबी की आलियत को समझ ना पाए वो कैसा मौलवी, जो नबी के खानदान की औलाद को समझ ना पाए वो कैसा मौलाना। कोई नकली सैयद बने उस पर कोई इतराज नहीं। अरे जिनका नसबो नामा रसूल तक ऐसा पहुंचे घरों में पढ़ तो बरकत। क्या बात है, वाह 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 वाह, क्या कहने। इसलिए आज नसीम सरकार के दीवानों को बांटने की बड़ी कोशिशें करते हैं। कौन चेले चपाते मौलवियों को। मैं इसी स्टेज से ये ललकार कर कहता हूँ कि फेसबुक व्हाट्सएप सोशल मीडिया पर अपनी नामर्दी मत देखा, किधर धमकी मत देखा। अगर बात करना चाहता है तो आ मैदान में आ, आ मैदान में आ। मुफ्ती गुलाम हैदर अकेला होगा तो 1000 मुफ्ती को बुला। धमकी मत दे। अरे डिसाइड हो जाएगा, फैसला हो जाएगा। बातिल क्या है, हक क्या है। तू भी इकट्ठा हो, तू भी मैदान में जमा हो, हम भी होते हैं। तू भी आ जा, हम भी आते हैं। दुनिया को बताते हैं, सुन्नी जत को मत बांटो, सुन्नी जत को मत बांटो। सुन्नी जत का ठेकेदार हो तो आओ। अरे कितनी आवाजें हम देते हैं चारों तरफ, यूट्यूब में हमेशा गर्दिश कर रहा। अरे आप तुम्हारी जान थोड़े ले ले। अरे जो गलती तुमने किया है पछतावा है। मालूम है कल तक तुम समझ नहीं पाते थे, आज तुमने समझा। कल तक जान नहीं पाते थे, आज तुमने जाना। यह आसान है दोस्त, दोस्त दुश्मन भी बोलता है। ऐ गुलाम हैदर अगर पहले तू आ जाता तो नसीम सरकार ऐसा बदनाम ना होता। इसलिए मुसलमान माफ से बच इल्तिजा यही करूंगा कि इन गीधर धमकी वाले मौलवियों से कभी डरना मत, क्योंकि हम हक वाले हैं। अली जहां हक वहां, हक जिधर अली उठा। तो अली ने कह दिया मैं जैसे हक वाला, मेरी औलाद इमाम महदी तक सारे हक। इसलिए हक का प्रचार करने वालों याद रखना, ये नसीम सरकार दुनिया में भी काम आ रहे हैं, मैदान महशर में भी काम आएंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।